गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स। ये आपके क्लास यूकेजी की इंग्लिश की बुक है। जैसा कि हम इसका फर्स्ट चैप्टर पढ़ चुके हैं, तो आज हम इसका सेकेंड चैप्टर रीड करेंगे। चैप्टर नेम है साउंड ऑफ वॉवेल ए। तो आज हम साउंड ऑफ वॉवेल ए के बारे में पढ़ेंगे। चलिए हम देखते हैं। देखिए, पहले दिए हुआ मैन, MAN मैन। मैन मीन्स आदमी। FAN फैन। फैन मीन्स पंखा। PAN पैन। पैन मीन्स कढ़ाई। BALL बॉल। बॉल मीन्स गेंद। MALL मॉल। मॉल मीन्स मॉल। TALL टॉल। टॉल मीन्स लंबा। फिर देखिए नीचे दिया हुआ सम अदर्स वर्ड, यानी कुछ और शब्द देखिए यहाँ नीचे दिए हुए हैं। RAT रैट। रैट मीन्स चूहा। MAD मैड। मैड मीन्स पागल। CAP कैप। कैप मीन्स टोपी। BAG बैग। बैग मीन्स बैग। MAT मैट। मैट मीन्स चटाई। LAD लैड। लैड मीन्स लड़का। LAP लैप। लैप मीन्स गोद। RAG रैग। रैग मीन्स खपरेल। BAT बैट। बैट मीन्स बल्ला। SAD सैड। सैड मीन्स दुखी। MAP मैप। मैप मीन्स नक्शा। TAG टैग। टैग मीन्स टैग। CAT कैट। कैट मीन्स बिल्ली। PAD पैड। पैड मीन्स पैर या फिर पाँव। TAP टैप। टैप मीन्स नल या टोटी। WAG वैग मीन्स हिलाना। चलिए एक बार हम दोबारा रिपीट करते हैं। मैन मीन्स आदमी। फैन मीन्स पंखा। पैन मीन्स कढ़ाई। बॉल मीन्स गेंद। मॉल मीन्स मॉल। टॉल मीन्स लंबा। रैट मीन्स चूहा। मैड मीन्स पागल। कैप मीन्स टोपी। बैग मीन्स बैग। मैट मीन्स चटाई। लैड मीन्स लड़का। लैप मीन्स गोद। रैग मीन्स खपरेल। बैट मीन्स बल्ला। सैड मीन्स दुखी। मैप मीन्स नक्शा। टैग मीन्स टैग। कैट मीन्स बिल्ली। पैड मीन्स पैर या पाँव। टैप मीन्स नल या टोपी। वैग मीन्स हिलाना। तो बच्चों टैप मीन्स नल या टोटी और वैग मीन्स हिलाना। तो बच्चों आपकी जो वीडियो है यहीं पर ख़त्म होती है, यानी सेकेंड चैप्टर आपका यहीं कंप्लीट होता है। अगली वीडियो में आपको अगला चैप्टर पढ़ाया जाएगा। तब तक आप इसे अच्छी तरह से रीड करिए, लर्न करिए।